दोस्तों, मेरे चैनल में आपका अभिनंदन है। आज जो हमारा सौरमंडल है, जो हमारा ब्रह्मांड है, उसके जो शहंशाह हैं, बादशाह हैं, वो सूर्य भगवान, सूर्य नारायण, उनकी मैं आपसे चर्चा करूँगा। कुछ तथ्य हैं जो आपसे रूबरू करूँगा। ये एक वन ऑफ द स्टार, मैंने जो अरबों खरबों जो हमारे सौरमंडल में जो तारे हैं बहुत दूर हैं, बहुत बहुत छोटे दिखाई देते हैं, उन्हीं की कैटेगरी का एक तारा है। लेकिन हमारे सौरमंडल का स्वामी है, जो 9 ग्रह हैं, नवग्रह, इसकी परिक्रमा करते हैं। ये सौरमंडल में सबसे बड़े पिंड वाला सितारा है और इसकी व्यास है 13,90,000 किलोमीटर, जो हमारी इस पृथ्वी से 109 गुना अधिक है। ये ऊर्जा का शक्तिशाली भंडार है और मुख्य रूप से हाइड्रोजन एंड हीलियम गैसों का एक विशाल गोला है। परमाणु विलय की प्रक्रिया द्वारा सूर्य अपने केंद्र में अपार ऊर्जा पैदा करता है। ऊर्जा का जो छोटा सा भाग इस पृथ्वी पर पहुंचता है, 15% अंतरिक्ष में परिवर्तित हो जाता है और 30% जो पानी को भाप और ऊर्जा पेड़ पौधे समुद्र सूख लेते हैं। मजबूत गुरुत्वाकर्षण शक्ति विभिन्न कक्षाओं में पृथ्वी अन्य ग्रहों को अपनी ओर खींच रही है। कौन? सूर्य खींच रहा है। हमसे इसकी दूरी है 14,96,096 किलोमीटर दूर। जो सूर्य का प्रकाश पृथ्वी पर पहुंचने के लिए चाहिए कितना? 8 मिनट और 3 सेकंड, 8.3 मिनट्स। प्रकाशीय जो ऊर्जा से जैव रासायनिक क्रिया जो यहाँ सूर्य के अंदर हो रही है, वही हमारे जीवन का इस पृथ्वी पर आधार है। अब हमारे जीवन का मूल स्रोत, यह ऊर्जा जलवायु और मौसम को प्रभावित करती है। अब सूर्य का जो सतह है उसका निर्माण कैसे हुआ? हाइड्रोजन है इसमें, गैस 74%, हीलियम है 24%, और जो शेष है लोहा, निकल, सल्फेट, मैग्नीशियम, कार्बन, नियोन, कैल्शियम, क्रोमियम, ये तत्व जो है इसके अंदर भरे पड़े हुए हैं। इसके जो सतह है, सूर्य की सतह पर छोटे छोटे धब्बे पड़े हुए हैं। इनको सौरमंडल का कलंक कहा जाता है। सूर्य पूर्व से पश्चिम की ओर अपनी धुरी पर 27 दिनों में परिक्रमा पूरी करता है और ये क्रम चलता रहता है। सूरज, सारे ग्रह सूरज की परिक्रमा कर रहे हैं, लेकिन आपको सुनकर आश्चर्य होगा कि सूर्य भी किसी की परिक्रमा कर रहा है। किसकी? आकाश गंगा के केंद्र की परिक्रमा करता है और इसमें उसे 22 से 25 करोड़ वर्ष लगते हैं। और इसका जो परिक्रमा करने की जो स्पीड है 250 किलोमीटर पर सेकंड है। आप बताइए,
आकाशगंगा कितनी दूर होगी, और बिलियंस ऑफ मिल्की वे जो आकाशगंगाएं हैं, इस जो चराचर है, जो कई यूनिवर्स हैं, अभी तक शायद वैज्ञानिकों को केवल 500 जो मिल्की वे है आकाशगंगाओं का ही पता लगा है। सौर मंडल के कुल द्रव्यमान का 99.86% सौर, ये हमारा सूर्य में जो द्रव्यमान है वो समाविष्ट है। ये करीब करीब कुछ पोर्शन छोड़ करके ये गोलाकार है। सूर्य प्लाज्मा का बना है और ठोस नहीं है। सूर्य एक भारी तत्वयुक्त एक विशाल सितारा है। सूरज ने जीवन का अपना पैदा होने से लेकर अब तक आधा जीवन जी चुका है और आधा जीवन आगे बाकी है। मैं डिटेल में आगे बताऊंगा। एक विशाल आणविक बादल के हिस्से के ढहने से करीब 4.57 अरब वर्षों पूर्व सूर्य का अस्तित्व यूनिवर्स में आया था। हर सेकंड सूर्य की कोर से 40 लाख टन से अधिक ऊर्जा में परिवर्तित हो जाती है और न्यूट्रिनो और सौर विकिरणों का निर्माण किया जाता है। करीब 5.4 अरबों साल अपनी लाइफ जीने के बाद ये ऐसा अनुमान लगाया जाता है कि दानव बन जाएगा, ड्वार्फ स्टार बन जाएगा। नवग्रह, वो ज्योतिषीय नवग्रह नहीं, बुध, शुक्र, पृथ्वी, मंगल, बृहस्पति, शनि, यूरेनस, नेपच्यून और प्लूटो, नवग्रह इसकी परिक्रमा करते रहते हैं। इसके जो सतह का जो तापमान है 6000 to 7000 डिग्री सेल्सियस, और इसके जो केंद्र का तापमान, कैन यू बिलीव इट, 15 मिलियन डिग्री सेल्सियस केंद्र का तापमान। सभी रंगों को अगर मिला दिया जाए तो सूर्य हमें वाइट, सफेद रंग में दिखाई देता है। पृथ्वी की तुलना में 100 गुना अधिक है। सूर्य की सतह का क्षेत्रफल पृथ्वी से 11,990 गुना है, 11,990 गुना। सूर्य पूर्व से पश्चिम में अंडाकार वृत्त में प्रतिदिन 1 डिग्री मूव करता है और 365.25 दिनों में पुनः अपने मूल अवस्था में आ जाता है। यानी एक तो अपनी धुरी पे घूम रहा है, एक ही इज मूविंग, जैसे अंडे के आकार है, 1 डिग्री आगे, और ठीक 365.25 दिनों के बाद अपने उसी मूल स्थान पर आ जाता है। और तीसरा, आकाशगंगा के केंद्र का परिक्रमा। आप सब जानते हैं कि विटामिन डी हमारी जो इम्यून सिस्टम है, प्रतिरक्षा प्रणाली है, उसके लिए इज वेरी एसेंशियल। और सूर्य हमें जीवन देने के अलावा विटामिन डी भी देता है। नासा, जो संयुक्त राज्य अमेरिका की विश्व प्रसिद्ध वैज्ञानिक संस्था है, उसने सूर्य का जो वाइब्रेशन हो रहा है, उन्होंने ये कहा है कि इट इज़ नॉट ए साइलेंट स्टार। इसका जो वाइब्रेशन है, उन्होंने दे रिकॉर्डेड द साउंड, और मैंने अपने एक वीडियो में पहले आपसे साझा किया है
कि इसकी जो साउंड है, जो हम ओम का उच्चारण करते हैं, ओम, कुछ कुछ ओम के साउंड की तरह ही इसका जो सूर्य का वाइब्रेशन रिकॉर्ड किया गया है मेल खाता है। तो दोस्तों, सूर्य से भी कई सितारे बड़े आकार के हैं, लेकिन हमारी आंखों से बहुत दूर हैं। इसलिए ये जो सौरमंडल का जो बादशाह है, जो हमें जीवन देता है, पेड़ पौधों को जीवन देता है, जो लहरें पैदा करता है समुद्र में, जो समुद्र को सुखा करके बादल पैदा करता है और फिर पानी बरस करके ये पृथ्वी की पेड़ पौधों की प्यास बुझाता है। आप कल्पना कीजिए, यदि सूर्य न हो, एक दिन न निकले, तो सारा हमारा पृथ्वी जो है वीरान हो जाएगी, बर्फ से लद जाएगी और हमारा अस्तित्व जो है खतरे में पड़ जाएगा। शायद हमारे पूर्वज और दुनिया के अन्य सभ्यताओं के पूर्वज इसी कारण से सूर्य को सन गॉड, सूर्यदेव माने भगवान के तुल्य जो है इसका आदर करते हैं। तो आइए पुनः दूसरे वीडियो में जो ये नवग्रह इसकी परिक्रमा कर रहे हैं, उनसे मैं आपसे रूबरू होऊंगा। तब तक के लिए अलविदा।